एक समाई की बात है, एक शेर था जो की जंगल में राज करता था एक दिन खाना खाने के बाद वह एक जंगल में सो गया. एक छोटे चुहे ने उसे देखा और सोचा की इसके साथ खेलने में मज़ा आएगा. वह सोते हुए शेर की ऊपर निचे दोडने लगा, वह उसके पूच की ऊपर दोडने लगा और पूच से फिसलते हुए निचे आया. शेर गुसे में दहारते हुए उठा और उसने अपने बाए पंजे से चुहे को पकड़ लिया, चुहा बहुत छट पटाया पर भाग ना सका, शेर ने उसे खाने के लिए अपने बड़े दात निकाले, चुहा बहुत दर गया था. चुहा बोला है जंगल के राजा मुझे माफ कर दो मैं अपसे ऐसा कभी नहीं करूँगा, मैं बहुत दर गया हूँ, मैं ये कभी नहीं भूलूँगा और मैं सायद आपकी. आपकी कभी मदद भी कर सकूँगा, चुहा के द्वारा मदद की बात सुनकर शेर हसने लगा और उसने अपना पंजा खोला और उसे जाने दिया. चुहा बोला मैं आपका ये उपकार कभी नहीं भूलूँगा, शेर बोला तुम बहुत भाग्यसाली हो, मैंने अभी ही खाना खाया है, अब जाओ और कभी भी मेरे साथ पंदा मत लेना वरना मैं तुम्हें भोजन बना लूँगा. कुछ दिनों बाद शेर जंगल में घूम रहा था और वही शिकारियों ने शेर को पकड़ने के लिए जाल बिछाया था. शिकारी पेड के पीछे चिप गए इस इंतजार में की शेर जाल के पास आ जाए. जैसे ही शेर जाल के पास आया शिकारी ने रसी, खीची और जाल में शेर को पकड़ लिया शेर ने जोर से दहाडने की कोशिश की और भागने की पर शिकारियों ने जाल कस लिया था वह शेर को ले जाने के लिए गाड़ी लेने के लिए गए और यहां शेर जोर से दहाड रहा था चुहे सहित सभी जानवरों ने उसकी दहाड सुनी तभी चुहे ने कहा कि राजा मुश्किल में है हमें उनकी मदद करनी होगी जल्द ही वह शेर के पास पहुँच गया और बोला घबडाईये मत राजा जी मैं आपको मुक्त कराऊंगा वह जाल के उपर चड़ गया और अपने तेज दातों से रसी को कुतरने लगा और आखिर में उसने शेर को जाल से छुडा लिया शेर को पता चला की एक छोटा सा चुहा भी बहुत मदद कर सकता है शेर ने चुहे को धन्यवाद दिया और बोला तुमने राजा की जान बचाई है तुम इसी जंदल में मेरे साथ रहो और मेरे उपर खेल कूद भी सकते हो उदने लगा कुछ देर बाद शिकार शेर को लेने के लिए बड़ी गाड़ी लेकर आये शेर और चुहे ने उनकी तरफ देखा और उनकी तरफ भागने लगे उन्हें देखकर शिकारी डर गए और वह गाव की तरफ वापस भाग गए और इसी तरह शेर और चुहा हमेशा के लिए दोस्त बन गए